हेलो गाइस, बारिश सूखने का नाम नहीं ले रही थी और हम भी यहाँ रुकने का नाम नहीं ले रहे थे। हम लग गए थे यहाँ पे प्लांट्स की सफाई करने, क्योंकि आजकल बरसात के मौसम में गंदगी बहुत ज़्यादा प्लांट्स में हो जाती है। इसलिए हमें प्लांट्स को टाइम टू टाइम मेंटेन रखना पड़ता है, जिससे हमारे प्लांट्स खूबसूरत दिखें, हेल्दी रहें। और साथ ही साथ लग गए थे हम प्लांट्स की गुड़ाई करने, क्योंकि आजकल बरसात के मौसम में प्लांट्स में बहुत ज़्यादा घास उग जाती है, जिसे हमें साफ़ करना पड़ता है। और यहाँ देख सकते हैं आप, वेदर आज कितना अच्छा है। इसी तरह हमारी वीडियो को देखते रहिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो। थैंक यू।